सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है किशन। टेक्निकल के यूट्यूब चैनल आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर हार्डवेयर के एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। दोस्तों मैं इसमें आपको बताने वाला हूं कि कंप्यूटर हार्डवेयर की जो नॉलेज रखना चाहते हैं, फिर नॉलेज ले रहे हैं, इन केस वो कभी भी ऐसी 5 गलतियां अपने कंप्यूटर या फिर दूसरे किसी के कंप्यूटर के साथ ना करें। दोस्तों जिनको हार्डवेयर की नॉलेज होने लग जाती है, इन केस वो क्या करते हैं, किसी भी दोस्त के कंप्यूटर को ठीक करने की कोशिश करते हैं या फिर कभी भी अपने कंप्यूटर में कोई दिक्कत आ जाती है तो खुद का भी कंप्यूटर ठीक करने लग जाते हैं। मैं आपको इस वीडियो में 5 ऐसी गलतियां बताने वाला हूं जो कभी भी अपने सिस्टम के साथ या फिर दूसरे किसी के सिस्टम के साथ भी नहीं करनी चाहिए। इन केस हो सकता है कि इसमें आपका नुकसान हो जाए, हो सकता है कि आप इसमें दूसरे किसी का नुकसान कर बैठो। तो ऐसी गलती आपको नोटिस रखनी चाहिए और कभी नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहली गलती की, तो सबसे पहली गलती एक बेसिक नॉर्मल सी है। जैसे एग्जांपल मान लीजिए, कोई भी नॉर्मल यूजर जब भी अपने सिस्टम को ऑन करता है, पावर बटन दबा देता है, उसके सिस्टम पे डिस्प्ले आ जाती है तो उसकी तरफ से वो काम खत्म हो चुका है। दोस्तों ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जो हर किसी को नोटिस रखनी चाहिए। अगर आप जब भी पावर बटन को ऑन करते हो और आपके सिस्टम के अंदर से अगर आपको फ़ैन की आवाज़ नहीं आती है तो कभी भी अपने कंप्यूटर को देर ना चलाएं। कुछ देर मतलब कि उसी टाइम पे बंद कर दें। वैसे भी अगर बार बार प्रोसेसर हिट होगा तो इन कंडीशन वो बार बार अपने आप ही रिस्टार्ट हो जाएगा। कई बार होता क्या है कि हम पावर बटन को दबा देते हैं और हम ये नोटिस नहीं करते कि हमारे अंदर से फ़ैन की आवाज़ आ रही है कि नहीं। अब दोस्तों आप सभी को मैं पहले बता चुका हूँ कि प्रोसेसर के ऊपर ये फ़ैन लगा होता है और ये सिल्वर का होता है जो बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है, सिस्टम प्रोसेसर को ठंडा भी रखता है। अब आपको कुछ ऐसी गलती है, अगर आप हार्डवेयर की नॉलेज रखते हो, किसी भी मदरबोर्ड को चेक कर रहे हो, तो आपको कभी भी फ़ैन हटा के अपने सिस्टम को या मतलब कि मदरबोर्ड को ऑन करके नहीं देखना चाहिए। इन कंडीशन अगर उसके अंदर प्रोसेसर लगा है तो, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि प्रोसेसर बहुत तेज़ स्पीड से हिट होता है। अगर आप कभी भी ऐसी गलती करते हो, मान लीजिए आपने देखा प्रोसेसर, आपने जैसे ही प्रोसेसर के ऊपर आपने चालू कंडीशन में अगर आपने अंगूठा रख दिया तो 1 सेकंड के अंदर आपके अंगूठे को जला भी देगा। तो बुरी तरह से हीट होता है ये, और इसी कंडीशन में आपका फ़ैन उसके ऊपर होना ज़रूरी है। तो ऐसी गलती आप कभी भी ना करें। सिस्टम ऑन करें तो आप ज़रूर नोटिस करें कि आपके सिस्टम में से फ़ैन की आवाज़ आ रही है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम अगर बहुत महीने के बाद अगर हम सिस्टम को ऑन करते हैं तो हमारे फ़ैन की गिरारियों के अंदर कचरा चला जाता है, धूल मिट्टी चली जाती है, इन कंडीशन वो जाम हो जाता है। ऐसा हो सकता है तो आप एक काम करें, अपने सिस्टम को ऑन करते ही आप हैंड टू हैंड आप अपने पेन से या फिर किसी भी तरह इसको थोड़ा सा पुश करें, थोड़ा सा हिला दे ताकि ये चल जाए। अगर ऐसा नहीं होता है तो आप सिस्टम को ऑन ना करें, क्योंकि बार बार प्रोसेसर हीट होने की वजह से आपका प्रोसेसर पूरी तरह से ख़राब हो सकता है। बिना बात का आप खर्चा कर सकते हो, बिना बात का खर्चा आपका हो जाएगा। फिर आप दूसरे किसी का सिस्टम ठीक करने की कोशिश कर रहे थे तो इस कंडीशन में दूसरे किसी का भी कंप्यूटर का फ़ैन या फिर प्रोसेसर ख़राब हो सकता है। तो ऐसी गलती आप कभी भी ना करें। फ़ैन चाहे आपके प्रोसेसर का हो, चाहे फ़ैन चाहे एसएमपीएस का हो, अगर दोनों में से कोई भी फ़ैन नहीं चल रहा है तो इन कंडीशन आपको सिस्टम ऑन नहीं करना चाहिए। ऐसी गलती आप कभी भी ना करें। दोस्तों अगर हम बात करें दूसरे पॉइंट की कि आपको दूसरी ऐसी कौन सी गलती है जो कभी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों अगर आपके सिस्टम में डिस्प्ले नहीं आ रही है, कई बार डिस्प्ले ख़राब मतलब कि आपका अगर मदरबोर्ड ख़राब हो गया, इन कंडीशन आपको पता है कि हाँ इसके साथ कुछ छिड़कानी हुई साफ़ सफाई के दौरान या फिर किसी भी कंडीशन में, आपको अपने कंप्यूटर का कभी भी जंपर नहीं निकालना चाहिए। मतलब सॉरी, आपके मदरबोर्ड का जंपर आपको कभी भी नहीं निकालना चाहिए। निकाल भी लेते हो तो इन कंडीशन आपको बदलनी नहीं चाहिए उसकी जगह। दोस्तों ये छोटा सा जंपर होता है। मैं आपको बता दूं कि अगर मदरबोर्ड से जंपर निकाल लिया जाए तो पूरा मदरबोर्ड मतलब कि ना काम होगा, मतलब कि ये काम नहीं करेगा। जिसको अच्छे से पता है कि इसका जंपर कहाँ पे कैसे लगा जाता है, फिर इसका जंपर की जगह कहाँ है, वो उसका लगा के दोबारा चला सकता है। कभी भी अगर मान लीजिए डिस्प्ले की प्रॉब्लम आती है तो इन कंडीशन आप जंपर को चेंज कर सकते हो। मान लीजिए इसकी पोजीशन ये है, 3 में से मान लीजिए इस साइड के 2 पॉइंट है, आप इसकी जगह ये 2 पॉइंट लगा सकते हो, पर इससे ज़्यादा इसको कहीं छेड़खानी ना करें। मतलब कि आपको और बहुत सारे पॉइंट दिख रहे होंगे, आप उनमें कभी भी किसी भी जंपरों को लगा के ना देखें। आपका पूरा मदरबोर्ड इसकी वजह से भी डेड हो सकता है। तो ऐसी गलती आप कभी भी ना करें। जिस चीज़ के बारे में आपको अच्छे से नहीं पता है तो आपको जंपर चेंज नहीं करना चाहिए। इनफैक्ट अगर ऐसी कंडीशन ना आए तो भी, पर आ भी जाए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जंपर को यहाँ से यहाँ ही हिला सकते हो। आप ज़्यादा दूर तक इसको ना फेरें, वरना आपका सिस्टम पूरी तरह से डेड भी हो सकता है और ये जंपर पूरी तरह से यहाँ पे सेट हो जाता है। मैं जंपर के बारे में नॉलेज आपको बाद में देने वाला हूँ कि कहाँ पे कैसे कैसे जंपर लगाया जाता है या फिर इसका काम क्या होता है। बस आप इतना सा नॉलेज रख लीजिए कि जंपर की पोजीशन यहाँ से यहाँ हो सकती है, पर इस जंपर की पोजीशन आप कहीं और चेंज ना करें। इन केस आपका सिस्टम पूरी तरह से, मदरबोर्ड आपका पूरी तरह से ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें तीसरी बात, तो तीसरी कंडीशन कुछ ऐसी है कि अगर आपका मदरबोर्ड आप चेक कर रहे हो, आप अपने कंप्यूटर में चेक कर रहे हो या फिर आप बाहर रख के भी इस मदरबोर्ड को चेक कर रहे हो या फिर आप चला रहे हो सिस्टम को, तो वर्किंग कंडीशन में चलते हुए अपने कंप्यूटर की कभी भी किसी भी पार्ट को ना निकालें। किसी भी पार्ट से मतलब है कि मान लीजिए रैम ना निकालें, हार्ड डिस्क ना निकालें, या जो भी स्लॉट है इसके, जिस स्लॉट में अपने जो चीज़ लगा रखी है उस स्लॉट में से कोई भी चीज़ आप ना निकालें वर्किंग कंडीशन में।
दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आप वर्किंग कंडीशन में अपने सिस्टम की पावर केबल निकाल लेते हो एसएमपीएस के पीछे से, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं 1000 में से करीब मुश्किल से 20 बार शट डाउन करता हूँ अपने सिस्टम को, इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। हालांकि मैं आपको ये राय नहीं दूंगा कि अपने सिस्टम को कभी शट डाउन ही ना करें, पर इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता जब तक कि आप कंप्यूटर के अंदर से कोई पार्ट नहीं निकालते हो। अगर आप वर्किंग कंडीशन में अपने सीपीयू से, अपने मदरबोर्ड से अगर कोई भी पार्ट निकाल लेते हो तो आपका मदरबोर्ड पूरी तरह से ख़राब भी हो सकता है, फिर जो आपने पार्ट निकाला है वो ख़राब हो सकता है। अगर आप मान लीजिए डीवीडी राइटर निकाल रहे हो यहाँ से, या मान लीजिए आप हार्ड डिस्क निकाल रहे हो सडनली, तो हो सकता है कि हार्ड डिस्क के अंदर से कुछ खराबी आ जाए। तो इन केस आप ऐसी गलती कभी ना करें, और इस गलती से जितना उसके बचें। आप कभी भी वर्किंग कंडीशन में अपने सिस्टम के कोई भी पार्ट को ना निकालें। हाँ, कंप्यूटर के पीछे लगे किसी भी पार्ट को आप किसी भी टाइम पे कभी भी निकाल सकते हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। किसी भी पार्ट को निकाल सकते हो कभी भी किसी भी टाइम पे, चाहे वो पावर केबल हो, चाहे वो आपकी वीजीए केबल हो, चाहे यूएसबी हो, चाहे थिन क्लाइंट हो, चाहे ऑडियो केबल हो, कोई भी आप केबल निकाल सकते हो, पर सिस्टम के अंदर से कभी भी नहीं निकालनी चाहिए। दोस्तों अगर हम बात करें फोर्थ पॉइंट की, तो फोर्थ पॉइंट का ये है कि अगर आपके मदरबोर्ड के अंदर किसी भी तरह का कोई कागज़ या फिर आपने कोई फॉर्म नहीं लगाया, तो इन कंडीशन में आपको मदरबोर्ड अपने सिस्टम पे नहीं लगाना चाहिए। मैं अब ये नहीं कहता कि अगर मदरबोर्ड के नीचे कोई कागज़ या फिर कोई पॉइंट नहीं होगा तो ख़राब ही होगा। अब दोस्तों जैसे कि ये है पॉइंट, आपको दिख रहा होगा छोटा सा बुलेट है, अगर इसका साइज़ थोड़ा सा कम हो तो आपके मदरबोर्ड के नीचे जो पॉइंट होते हैं वो आपके कैबिनेट के लोहे से चिपके, मतलब कि एक शॉर्ट कर सकते हैं आपके बोर्ड को। तो कभी भी ऐसी गलती ना करें। हालांकि कागज़ से इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कागज़ की तो आर पार हो जाएगी, पर अपनी तरफ से आप ज़रूर चीज़ नोटिस करें। पर जहाँ तक उम्मीद है, जैसे कि एग्जाम्पल हम बात करें तो फ़ैन का जो हुक है ये आपके इन पॉइंट से भी ज़्यादा बाहर होगा, और ये बाहर वैसे होते भी नहीं है। ज़्यादा रेयर केस होता है कि आपका मदरबोर्ड इसकी वजह से हिट हो, क्योंकि कई बार फिर आपके सिस्टम पर करंट आने की संभावना हो जाती है। बहुत सारे ऐसे सीपीयू आपने देखे होंगे, जब भी ऑन करते हैं तो उसकी सीपीयू में करंट आ जाता है, तो अर्थिंग की वजह से आता है, ऐसे अर्थ बन जाता है। ऐसे अगर आप नीचे कोई कागज़ फॉर्म नहीं लगाते हो तो इन कंडीशन में आपके सिस्टम में अर्थ आ सकता है और आपको थोड़ा सा करंट का झटका ज़रूर लग सकता है। तो ऐसी गलती आप कभी भी ना करें। अगर हम बात करें दोस्तों 5 नंबर के पॉइंट की, तो दोस्तों 5वें नंबर पर जो पॉइंट हमारा वो लास्ट ये है कि जब तक कि आपके मदरबोर्ड को, आपको एक एक चीज़ के बारे में आपको अच्छे से नहीं पता, किसी भी लोहे की चीज़ को आप इसके अंदर ना लगाएं। मतलब कि एग्जांपल देता हूँ आपको कि मान लीजिए आपके पास एक स्क्रू ड्राइवर या फिर आपके पास कोई भी पिन है, अगर आप वर्किंग कंडीशन में या फिर ना भी वर्किंग कंडीशन में हो तो भी, अगर आपको उस चीज़ के बारे में नहीं पता है कि कौन सी चीज़ क्या काम करती है, आपको कभी भी वहाँ पे नहीं छेड़नी चाहिए, और वर्किंग कंडीशन में तो कभी भी नहीं। आप जब भी सीपीयू को ऑन करें या फिर आप चला के देखें तो आप ऐसी, मतलब कि प्लाईवुड पे रख सकते हो, आप टेबल पे रख सकते हो, लकड़ी की टेबल पे रख सकते हो, पर आप कभी भी लोहे की चीज़ पर भी गलती से ना लगाएं। लोहे की चीज़ पे रख के भी कभी भी ऑन ना करें। या फिर आपको दिख रहे होंगे छोटे छोटे जो भी पॉइंट हैं, इनके अंदर अगर मान लीजिए आप वर्किंग कंडीशन में चलते हुए कोई पॉइंट अगर आप छेड़ते हो तो इन कंडीशन आपका सीपीयू शॉर्ट हो सकता है, और इस कंडीशन में आपका पूरा मदरबोर्ड ख़राब हो सकता है। तो ऐसी गलती आप कभी भी ना करें। तो दोस्तों मैंने इस वीडियो आपको बहुत सारी बातें बताई हैं, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ें पता होंगी। पता होने के बाद आप ऐसी गलतियाँ नहीं करोगे। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक मैंने ख्याल रखिए, बाय, टेक केयर, जय हिंद।